अस्सलाम वालेकुम बच्चों। तो कैसे हो आप सब? मैं हूँ आपका लियो और आज हम बनाएंगे एक रोड रोलर। अच्छा, अभी ये एक मैंने टायर इसको यहाँ पे लगा दिया। अब इसका दूसरा टायर यहाँ पे लगा दिया। अब तीसरा इसका क्या लगाएंगे हम बच्चों, आप बताओ। अब इसका हम इंजन लगाएंगे और ये इंजन हमने लगा दिया। इसके बाद जनाब इसका कैबिन भी लगा दिया और अब इसका एग्जॉस्ट भी लगा दिया। फ्रेम भी लग गया इसका और इसका रोलर भी इसके साथ लग के, अरे वाह, ये तो हमारा कंप्लीट हो चुका है। अभी हम चलते हैं और जाके देखते हैं कि कहाँ कहाँ पे रोड ख़राब है और अब हम उसको रिपेयर करेंगे। हिप्पी, वाह वाह, हुर्रे। आज तो बहुत अच्छा मौसम बना हुआ है। और अरे अरे ये क्या, यहाँ से तो रोड टूटा हुआ है। डोंट वरी दोस्तों, अभी हम इसको इंशाल्लाह क्लियर करेंगे। अरे वाह, ये तो सही हो गया। हिप्पी हुर्रे। अब नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। अब हम नेक्स्ट की तरफ जा रहे हैं और आगे और देखते हैं और भी कहाँ पे रोड ख़राब है और उसको भी हम बिल्कुल ठीक करेंगे। बच्चों, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर लाजमी करना। अरे ये क्या, ये तो एक और आ गया। अब फिर हम इसको रिपेयर करेंगे। अरे ये तो रिपेयर हो गया है, वाह। साथ आप लोग क्लैपिंग भी करो। अरे वाह, नाइस। अरे वाह, चलो अब हम आगे चलेंगे। आगे देखते हैं क्या है। यहाँ पे तो बहुत प्यारा रोड्स हैं। और ये क्या शॉप, लेकिन नहीं, मेरे पास तो पैसे ही नहीं है, फिर हमें आगे जाना पड़ेगा। चलो चलते हैं और अभी आगे देखते हैं। अरे ये एक और आ गया और हम इसको 1 2 and 3 और हमने इसको भी रिपेयर कर दिया है। चलो चेक करो आप कि इसको भी हमने रिपेयर कर दिया। उम्मीद है आपको बहुत मज़ा आया होगा।